वालेकुम। ये फैमिलीज फंसी हुई थी ऊपर हमारे बाजार रत्ती गली बाजार में। ये तकरीबन 40-50 लोग हैं। ये आ रहे हैं छोटे छोटे बच्चे इनके साथ, पीछे और भी आ रहे हैं, वो पीछे देख सकते हैं आप सारे। अभी तकरीबन 2 फीट से ज्यादा बर्फबारी हो चुकी है, अभी भी लगी हुई है। तो कोशिश कीजिएगा जो मरी आ रहे हैं वो ना आए मरी में। ये बिल्कुल ये गुजरांवाला से हमारे भाई, इनके साथ बेटा देखे, छोटा सा बच्चा सर्दी से जो है ना उसका बुरा हाल किया हुआ है। भाई आप गुजरांवाला किधर के? हम गुजरांवाला आपके पास हैं। अच्छा अच्छा, रिक्वेस्ट करते हैं कि स्नोफॉल में आए ना। अच्छा, अगर स्नोफॉल देखनी है तो हमारी मारो उठ के देखने बस। तो ये देख लें इनके साथ छोटे छोटे बच्चे। कितनी दूर है? अभी भी लोग बाजार में हम गए हैं तो काफी लोग फंसे हुए फैमिलीज हैं गाड़ी में। तो 2 दिन से, ये भी कह रहे हैं 2 दिन से हम फंसे हुए हैं। तो इनको स्पेशल लेने के लिए मैं ऊपर बाजार में गया था, इन्होंने फोन पे रब्ता किया। तो अभी हम बस 5 मिनट में पहुंचने वाले हैं नीचे अपने अपार्टमेंट में। तो अभी हमारे अपार्टमेंट तकरीबन फुल हो गए हैं, जितने भी थे लोग हमने बुला लिए, जितना भी स्पेस था हमने फुल कर दिया, बल्कि एक्स्ट्रा लोग जो है ना